3 साइज़ का ये चम्मच हमने लिया है। ये हमने मैग्नेट और ये वायर लिया है। ये हमने पेट्रोलियम जेली लिया है और ये हमने प्लास्टर ऑफ पेरिस और वाटर लिया है। प्लास्टर ऑफ पेरिस का आप अच्छा सा एक पेस्ट बना लीजिए। अच्छा पेस्ट बना लीजिए। अच्छे से मिक्स कीजिए। इस तरह का पेस्ट बना के रखिए। उसके बाद स्पून में पेट्रोलियम जेली लगाइए। उसके बाद वो पेस्ट को सारे स्पून में भर के तरह के स्पून में भर के आप उसको एक साइड रख दीजिए। 1 घंटे उसे अच्छे से सूखने दीजिए। जब वो हाफ आपको लगे कि हल्का वो सूख गया है, तब उसके ऊपर आप जिसमें मैग्नेट लगाना है उसमें मैग्नेट लगा दीजिए और जिसमें वायर लगाना हो उसमें आप वायर लगा सकते हैं। लास्ट से काट के उसे छोटे टुकड़े कर लीजिए। उसके बाद उसे आप इस पे लगा दीजिए।